हेलो दोस्तों, शर्मा जी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बोट की तरफ से आने वाले 2-in-1 ड्यूस USB 300 का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करेंगे। उससे पहले शर्मा जी यूट्यूब चैनल का सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो चले शुरू करें। ये है बोट की तरफ से आने वाले 2-in-1 डाटा केबल, यूनिवर्सल कंपेटिबिलिटी, टाइप सी एंड माइक्रो USB। और इसमें 3 एम्पियर का पावर सप्लाई है, 480 Mbps स्पीड है और इसका लंबाई लगभग 1.5 मीटर है और वारंटी इसमें 2 ईयर्स के लिए है। यह है ड्यूस USB 300 जो बोट की तरफ से 2-in-1 आता है। चलिए इसका जल्दी से अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इसमें क्या है। इसको साइड में रखते हैं और ये है अपना डाटा केबल जो बोट की तरफ से आता है और इसमें है 2 ईयर्स का वारंटी कार्ड जो एक कार्ड है और कुछ नहीं, बस ये है हमारा डाटा केबल जो बोट की तरफ से आता है। देखिए इसमें है टाइप सी और माइक्रो USB। इसमें 2-in-1 है, मतलब अगर माइक्रो USB अगर यूज करते हैं तो आप माइक्रो USB का भी यूज कर सकते हैं। एंड टाइप सी, अभी जो रेगुलर टाइप सी चल रहा है तो टाइप सी का यूज कर सकते हैं। एक साथ दोनों यूज नहीं कर सकते हैं, एक साथ हम दोनों यूज नहीं कर सकते हैं। कोई एक ही यूज माइक्रो USB कर सकते हैं या टाइप सी यूज कर सकते हैं, ऐसे ऐसे माइक्रो USB। चलिए हम इसको चार्जिंग करके देखते हैं। यह है एक मेजरिंग एम्पियर मेजरिंग ऐप्स जिससे हम इसका मेजरिंग करेंगे 3 एम्पियर चार्जिंग का। यह है 18 वाट का EMI का एडेप्टर, यह है 67 वाट का एडेप्टर है। इससे दोनों से हम टेस्ट करके देखेंगे कितना एम्पियर सप्लाई कर रहा है। चलिए इसको पावर देते हैं और चेक करते हैं कि क्या कितना एम्पियर की पावर सप्लाई कर रहा है। 51% चार्ज है और देखिए इसका मेजरिंग एम्पियर कितना दिखा रहा है। ये 1500 दिखा रहा है। इसका मिनिमम 1280 मिली एम्पियर दिखा रहा है और मैक्सिमम देखिए कितना जा रहा है। मैक्सिमम ही 1500 मिली एम्पियर ही जा रहा है, यानी 1.5 एम्पियर के बराबर है। जो ये क्लेम कर रहा है कि 3 एम्पियर का सप्लाई है, लेकिन यह 1.5 एम्पियर ही सप्लाई आ रहा है। चलिए अब इसको 18 वाट से चेक कर लिया जाए। एडेप्टर से चेक करते हैं इससे कितना पावर सप्लाई जा रहा है। इससे मिनिमम 1360 मिली एम्पियर है और मैक्सिमम 1500 एम्पियर दे रहा है। जो ये क्लेम कर रहा है 3 एम्पियर का, वो उतना नहीं हो पा रहा है, 3 एम्पियर सप्लाई नहीं हो पा रहा है। चलिए दोस्तों, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू।